ऐसा देर कहते रुक हैं ना, जाना अगर है। छींक आ गई है तो हल्का सा थूक दो फिर आगे बढ़ो, या हाँ कहीं हाँ, कुछ देर के लिए वेट करो, थोड़ा सा एक गैप ले लो। ये क्यों करते हैं ऐसी बात? उसका बहुत बड़ा कारण ये था कि जैसे आपने छींका तो आपकी सांसें बाहर गई, सांस को अंदर लेना शुभ शगुन माना गया, सांस को बाहर छोड़ना अपशगुन माना गया। तो जब एक व्यक्ति ने छींका तो उसकी सांस बाहर गई, तो उसको कहा कि कुछ देर वेट कर, सांस को अंदर ले एंड देन ट्रैवल। तो आपके लिए वो अपशगुन था जब आपने सांसों को बाहर छोड़ा था। तो जब आप ये मुझे कहते हो कि क्या छींकना बुरा है या छींक कर कोई काम करना बुरा है, अंग्रेज तो ऐसा नहीं करते, या हम हर काम पुनाई में करते हैं फिर भी हमारा बुरा होता है, इसका मतलब यह है कि आप स्वर विज्ञान नहीं जानते। आपने सिर्फ उन टेक्निकल टर्म्स को जोड़ लिया जो हमारे बुजुर्ग इसलिए बता गए ताकि कुछ सेफ साइड हो।